हेलो एवरीवन। तो आइए आज इस वीडियो में देखते हैं। आज हमारे पास फोर्ड कंपनी की इको स्पोर्ट है और इस कार में क्या हुई है कि आज हम इसका चारों टायर चेंज करने जा रहे हैं। इसमें पहले से एम आर एफ की टायर लगी हुई है और अब इसमें हम लोग फिट करने जा रहे हैं। कौन सा टायर लगाने जा रहे हैं? अब हम लोग इसमें C8 का टायर लगाने जा रहे हैं। अब चलिए इसका पहले हम नट ढीला करेंगे। चारों नट ढीला करेंगे। पीछे का दोनों पहिया का नट हम ढीला करेंगे। ये हाइड्रोलिक जैक है। दोनों पहिया को पीछे वाला उठाने जा रहे हैं, जग से उठाने जा रहे हैं। पूरा नट हम बाहर निकालेंगे। अब चक्का को हम बाहर निकालेंगे। देख सकते हैं चक्का बाहर निकल चुका है। अब एक तरफ का निकल चुका है। अब हम दूसरा तरफ का चक्का निकालने जा रहे हैं। ये करने का कारण है कि चारों टायर डैमेज है। देखिए यहाँ फटा हुआ है। चारों टायर इसी तरीका से फटा हुआ है। चलिए इसको खोलेंगे और न्यू टायर फिट करेंगे। पहले इसका बीट तोड़ेंगे। एक तरफ का बीट टूट चुका है, दूसरा तरफ का हम बीट तोड़ने जा रहे हैं। ये दोनों तरफ का बीट हम तोड़ दिए हैं। हम टायर को खोलने जा रहे हैं। इस तरीके से लीवर को हम टायर को बाहर निकालेंगे। लीवर से फंसाएंगे रिम में और टायर को बाहर निकालेंगे। और थोड़ी सी ठोक के टायर को हम पूरा बाहर निकालेंगे। फिट करने से पहले थोड़ा रिम को हम पोंछ लेंगे। ये C8 कंपनी का टायर है। टायर का साइज है 205, 60, 8, 16। इसको हम फिट करके आपको दिखाते हैं। जब भी फिट करें तो ये पीला कलर के सामने, झेल के ठीक सामने लीवर से टायर को हम फिट करेंगे। न्यू टायर। अब देख सकते हैं कि टायर पूरा फिट हो चुका है। अब इसमें हवा डालेंगे। इस पर 35 पॉइंट हम प्रेशर डालें, हवा का प्रेशर। चलिए इसको फिट करके हम आपको दिखाते हैं। चलिए इसमें हम न्यू टायर फिट करके दिखाते हैं। ये 19 नंबर का नट है। तो पहले चारों हम कसेंगे। और जब भी कसें नट तो सामना सामनी कसें। उससे क्या होगा कि आपका रिम है ना एकदम ठीक खांचा में बैठेगा। सामना सामने टाइट कर रहे हैं। एक तरफ का टाइट
हो चुका। अब इस तरफ का टाइट कर, जब भी टाइट करें तो सामना सामनी टाइट करें। पीछे वाला पहिया तो कंप्लीट हो चुका है। अब आगे वाला पहिया में न्यू टायर हम पीछे लगा रहे हैं। आगे का कोई डॉली करके उठाते हैं, आगे का देखिए दोनों पहिया टूट चुका है। अब इसका नट खोलेंगे, चारों नट को खोलेंगे बाहर। अब इस तरफ का नट हम खोलेंगे चारों। अब दोनों फ्रंट में हम न्यू टायर फिट करके आते हैं, दिखाते हैं। उसी तरीका से हम फिट करते हैं। चलिए अब न्यू टायर को हम फिट करते हैं, चक्का लगाते हैं, चारों बोल्ट कसेंगे। चारों बोल्ट को कसेंगे। इसी तरह हम सामना सामनी कसेंगे उसी तरह। देखिए हमने चारों टायर को लगा लिया है। चारों टायर को हमने फिट कर लिए हैं। देखिए चारों टायर हमने न्यू टायर फिट कर लिए हैं। अब बताइए मेरा वीडियो कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।